हेलो शिवम सर, हाँ माइक्रोवेव में खाना कैसे गर्म होता है? आग वाग तो दिखती नहीं है सर। बिल्कुल, मैं इसके पीछे की फिजिक्स भी आप लोगों को समझाता हूँ। बेसिकली क्या होता है, माइक्रोवेव में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं। वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो खाना होता है उसके अंदर के वाटर पार्टिकल्स को वाइब्रेट करती है, और जब वाटर पार्टिकल्स वाइब्रेट होते हैं उसकी वजह से फ्रिक्शन जनरेट होता है, और फ्रिक्शन की वजह से हीट जनरेट होती है, और इसी हीट से आपका खाना गर्म होता है। ऐसी अमेजिंग कंटेंट के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें।